अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन यू। यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर होंगे, खैरियत से होंगे और हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ लेकर के आया हूँ। 9 कोटा अदंत बकरों का लॉट है, बहुत ही बेहतरीन प्राइस में। इंशाल्लाह वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा, इसकी प्राइसिंग और अदर डिटेल्स आपको बताऊँगा। और ये अवेलेबल है फॉर सेल हैंडसम गोट फार्म, जूनागढ़, गुजरात। और आरिफ भाई का नंबर है 8128017017। तो ट्रांसपोर्टेशन और प्राइस नेगोशिएशन के लिए आप आरिफ भाई को इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। जब भी आप आरिफ भाई को कांटेक्ट करें तो इस वीडियो के टाइटल में जो वीडियो का नंबर है वो आप आरिफ भाई को बताइए, ताकि उनको दिक्कत ना हो जानने में, समझने में कि आप कौन से बकरों की डिटेल्स की इन्फॉर्मेशन उनसे लेना चाह रहे हैं। तो जैसे मैंने बताया, बहुत ही बेहतरीन लॉट ये जो है 9 अदंत बकरे हैं, कोटा नस्ल के, बहुत ही अच्छे कलर कॉम्बिनेशन में सारे ही बकरे हैं। और इनका वेट जो है तकरीबन 20 kg ऑन एन एवरेज इनका वेट है। और ये सारे जो है जैसे मैंने बताया अदंत है, बहुत अच्छे फ्रेम में और बहुत ही खूबसूरत और काफ़ी हेल्थी और तंदुरुस्त बकरे हैं। तो इसका प्राइस जो आरिफ भाई ने बताया है वो 9500 ईच, यानी एक बकरे का 9500। तो 9500 की ये पट्टी है, 9 बकरे हैं, बहुत ही अच्छा प्राइस है दोस्तों। और जो भी भाई इंटरेस्टेड है जल्द से जल्द आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए। बहुत ही रीज़नेबल रेट में ये लॉट अवेलेबल है, हैंडसम गोट फार्म, जूनागढ़, गुजरात। आरिफ भाई नंबर जैसा मैंने बताया वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा इस वीडियो के लिंक में amazon.in वेबसाइट, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में amazon.in वेबसाइट का लिंक है। अगर आप कोई भी चीज़ amazon.in से परचेज़ करते हैं या करना चाहते हैं तो आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए, वो आपको ले जाएगा amazon.in वेबसाइट पे। वहाँ पे आप अपना प्रोडक्ट सर्च कीजिए और जो है परचेज़ कीजिए, इंशाल्लाह चैनल को सपोर्ट होगा। इसके अलावा आपको अगर आपकी बकरों की कोई भी वीडियो अपलोड करानी है फॉर शो या फॉर सेल तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। या आपका कोई फार्म है या लाइफ स्टॉक से या गोट फार्मिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़ आप मेरे चैनल पे अपलोड करवाना चाहते हैं तो आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, आपका फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाइए ताकि आपको नए और अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे और मैं इसी तरह आपको एक से एक बेहतरीन चीज़ दिखाते रहूं। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन लॉट था, 9 अदंत बकरे। एक बार फिर से आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, 20 kg ऑन एन एवरेज इनका वेट है। सारे बकरे काफ़ी हेल्थी है और इनका प्राइस आरिफ भाई ने बताया 9500 ईच। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड हैं जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए आरिफ भाई को। तो आज के लिए बस इतना ही। अंटिल देन, पीस, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।